आड़ी आड़ी वीडियो लो। देख सकते हैं दोस्तों, माशिद भाई मार चुके हैं। माशाल्लाह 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 माशाल्लाह। ये देख सकते हैं दोस्तों, फीडर तो डाल रहा हूँ डब्बे, क्या होता है देखिए। देखिए दोस्तों, एक और डब्बा डाल के एक और फीडर डाल के देखिए दोस्तों कैसा है इसको। और क्या है दोस्तों, थोड़ा सा डब्बा डालने के बाद दोस्तों थोड़ा सा इसको हल्का सा लाइन को टाइट करना चाहिए, क्योंकि उससे होता ये है दोस्तों कि थोड़ा सा भी अगर घाव है, थोड़ा सा भी अगर हुक हुआ तो अपने को इन्फॉर्म होता है दोस्तों। देख सकते हैं दोस्तों, अभी भाई मार चुके हैं एक और साइज, बिग साइज भाई। बिग साइज भाई। अरे वो छोड़ दे रे। अरे अब भी बना तो खाए, खाली ये बड़ा नहीं हो रहा। देख सकते हैं दोस्तों, बिग साइज।